सर्दियां आते ही हम सबको एक कॉमन प्रॉब्लम होती है, बार बार खांसी और जुकाम। आखिर ऐसा क्यों होता है? नमस्ते, मैं डॉक्टर संजनी और आज हम इसी बारे में बात करेंगे। ठंड के सीजन में हवा ड्राई हो जाती है और ह्यूमिडिटी कम हो जाती है, जिससे नोज और थ्रोट की लाइनिंग ड्राई और वीक हो जाती है। ये वायरसेस जैसे राइनो वायरस और इन्फ्लुएंजा के लिए परफेक्ट कंडीशन होता है। और ऊपर से हम क्लोज रूम्स में रहते हैं जहाँ इन्फेक्शन ईजिली स्प्रेड होता है। इम्यूनिटी भी ठंड में थोड़ी स्लो हो जाती है और विटामिन डी की कमी भी इसमें एक रोल प्ले करती है। बच्चों और बुजुर्गों में ये प्रॉब्लम ज़्यादा होती है क्योंकि उनका इम्यून सिस्टम थोड़ा सेंसिटिव होता है। तो ऐसे में क्या करें? गर्म कपड़े और हाइड्रेशन मेंटेन करिए। विटामिन सी और डी रिच डाइट लीजिए जैसे आंवला, ऑरेंज एंड सनलाइट एक्सपोजर। हैंड्स क्लीन रखिए और ठंडी चीज़ों से बच के रहिए। थैंक यू।